करूँ आपण मैंने समस्ते भलरे थिबे। आज तो जानथिबे भुवनेश्वर केते वर्षा आईची हमें तो वर्षार बहुत एंजॉयमेंट करूँ आपण करछंती ना नहीं से आम आज पकुड़ी करके खाऊचु। आम रेसिपीटा आपको देखु जदि आपको भल लगे ताले आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे। जदि आम चैनल आप नुआ थे तो प्लीज लाइक करंतु शेयर करंतु सब्सक्राइब करंतु। आ ये पिलाटी बहुत आज एंजॉय करची विंडो पाखे बसिकी सबू टाइम। अरे सी किछ कहबा आपण माने गाइस आज वर्षा आइची से आज पकड़ियाबा रेसिपी पकड़ी आपन को देखेबो केमती आइची आपन कहै केमिति टेस्ट होते से चकुली चिकन हां मुगु कुछ कहबे नानी टेस्टा केमती ई खाऊ कहता का टेस्टा केमती आज वर्षा पाग ना वर्षा पाग कोन पूरा माने कड़कड़िया आइची आउ कोन कोन आछि खाया पे कहि दे कड़कड़िया आइची आउरी कोन आछि हमरो म कहू मिनी पार्टी हम डोसा आना डोसा प्लाजा रू अमेरिकन डिलाइट एटा पूरा माने स्पेशल डोसा प्लाजा रो चीज तापरे आउरी कोन कोन ऐड हेता मायोनीज सब ऐड हे कि ए डोसाटा हेता एटा बहुत यम्मी लागे आपण जब ट्राई करबे। तो बदे सांबर देछि आउ बादाम चटनी गोटे देछि पटिया रे अछि डोसा प्लाजा आपण केबे भी चाहिबे ले ट्राई करिवे बहुत टेस्टी दउचंती आ बहुत रिजनेबल प्राइस रे। एटा सब कम पैज मगाइची मिनी पार्टी जोडे मिनी पार्टी वर्षा पाग होईची रोसे करा रे इच्छा नाही सेतिबे आउ तापरे एटा कोन वेज बिरयानी एटा होचे वेज बिरयानी श्रीकुंज मगे जन मो भौण मगेची ये देखो पूरा चीज पूरा भरी भी पड़ची एटा श्रीकुंज मगेछ हमें दीटा मगेछु आउ एटा होचे कचुंबर एटा एक्चुअली आमे मगेनु एटा मो भौण मगेची मध्य बनी तापरे एटा होची छोले भटोरे एटा कोड मगाइची तो श्रीकुंज रो मगाइची तो आपण देखन तो साइज से कितने माने बढ़िया अछि तापरे ये टेस्ट भी बहुत आर बहुत बढ़िया से हमें से प्राय मगो एटी तरह छोलेटा अच्छे एटा भटोराटा सर्व करले देखे दो। हाँ सर्व करले देखेबो एथरे कोन अछि एथरे तार किछि गोटे एक्स्ट्रा चटनी टाइप रो देबी। अच्छा कचौड़ी अच्छी ये भी मो भौणी आइडिया आउ एतिके आज आउ खाइला आम देखिबो आपन को आउ हेडी आई एटा हम आई भी आज एंजॉय करचंती हम सहित पूरा वर्षा मजा नउचंती आई टिके अनै देबो अनै दियो चीज मतलब कोई कहबी देखो तो हमें बिरयानीटा वेज बिरयानीटा पूरा माने बाहर करछु खाया पई बापा को खाया पई बाहर करछु देखो तो केमती तार पूरा माने लुकटा केमती अछि मस्त यम्मी। केते सब जिनस पड़ी मशरूम पनीर मटर तापरे गोभी गाजर मध्य पड़ी आलू मध्य पड़ी माने बहुत बहुत ही डेलीशियस देखा जाउची खाली खाइयार अपेक्षा पार्टी सामिल होचंदी बट से खाई पारनांती तांकर टिके हेल्थ इश्यूज अच्छी से कम खाउचंती आ एमान सब भाग कर देले किए कोन खाइबे ये गला बापा को दवा पाई खाइबा बहुत ही लाज हेटी को नानी खाई सारले ताजरू काढ़ी की टिके हाँ तो पैक हो रहा मो मम्मी आसिले आम खोलिकी खाइबू एटा बंद कर समोसा कचौड़ी ये नानी
ଏଠି ମା କହିଲୁ ଭାଇ କହୁ ତ ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚଲା ଦେଖା କଣ ଖାଉଛି ରୋଷେଇ କରୁଛି ଆପଣ ମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ। ଆଉ ଆଜି କଣ ମିନି ପାର୍ଟି ଆମ ରୋଷେଇବାସ ହେଇନି ଦୋକାନରୁ କିଣା ହେଇକି ଆମ ଆଈ ଖାଉଛନ୍ତି ବାଲେଶ୍ୱର ଫେମସ ମୁଢି ମୋ ମା ବି ମୁଢି ପକୁଡି ଆଈ ଯେମିତି ଆଉ ଦୋସା ମା କୁହେ କଣ ମୁଁ ଖାଉଛି ବାପା ତମେ ଖାଇଲଣି ତମ ଦେହ ସେମିତି କହିଲା। କେମିତି ଲାଗୁଛି ଟେଷ୍ଟ ଟେଷ୍ଟ କେମିତି ତୁ ଖାଇଛୁ ଆଇ କେମିତି ଲାଗୁଛି ଦୋସା ଭଲ ଲାଗୁଛି।